नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन रिव्यूज़ में आपका स्वागत है। पेश करो हमदर्द जोशीना सिरप का रिव्यू। हमदर्द जोशीना सिरप मशहूर दवाओं में से एक है। ये यूनानी मेडिसिन है। ये मशहूर है अपने गुणों के कारण। ये नज़ला, जुकाम, खाँसी, गले में खराबी, गले में खराश, नज़ले से होने वाला सिर दर्द आदि के इलाज की बेहतरीन दवा है। ये हमदर्द लैबोरेटरीज का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है। ये जोशिंदा का प्रारूप है। ये 100 ml की बोतल में आता है। बोतल ग्लास की संभल के हैंडल करें, फूटने की रिस्क है। यह इजी टू यूज और इजी टू ट्रैवल है। यह आकर्षक ग्रीन कलर के कार्टून में आता है। दोस्तों, ये लोगो देखिए आप। ये इंडिकेट करेगा कि आपने ओरिजिनल हमदर्द जोशीना सिरप खरीदा है। ये बहुत सस्ता है, इसकी कीमत सिर्फ 65 रुपीज़। सभी मेडिकल स्टोर्स में और ऑनलाइन इजीली अवेलेबल है। देखते हैं इसका कंपोजिशन। दोस्तों, कंपोजिशन देखने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कीजिए और बेल आइकन को दबाएं, जिससे आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको फ्री में मिल सके। दोस्तों, ये 12 हब से बना है। इनमें से मुलेठी, तुलसी, सपलतान जैसे हब थे। ये अल्कोहल फ्री है, नॉन ड्राउजी है, टेस्टी है, गले में खराश, खांसी, चीखने से तुरंत राहत देता है। ये पुराने से पुरानी खांसी के इलाज की बेहतरीन दवा है। हर प्रकार की खांसी, काली खांसी, बलगम वाली खांसी, ओफिंग कफ, एलर्जिक कफ, स्मोकर्स कफ के इलाज की बेहतरीन दवा है। ये चेस्ट कंजेशन, कफ, थ्रोट इरिटेशन का सही इलाज करती है। सर्दी का प्राथमिक लक्षण छींकने के समय लेने से खांसी और सर्दी नहीं होती। ये अत्यंत प्रभावी है। इसकी मात्राएं 100 ml के गर्म पानी में 10 ml सुबह शाम। 5 साल के ऊपर के बच्चों में आधी मात्रा में दें पानी के साथ। उससे भी कम बच्चों में आप इसे चटवा सकते हो। ये सेफ है, इफेक्टिव है, इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।